कहते हैं मुंबई कभी रुकती नहीं है और इसका जीता जागता उदाहरण तब देखने को मिला जब सोमवार रात को बारिश का कहर मुंबई पर छाया और मुंबई पानी पानी हो गई। मगर ये बारिश भी मुंबई को रोक नहीं पाई। मसलन अभी भी लोगों का आना जाना जारी है, लोग अपने काम पर जा रहे हैं। हाँ, लेकिन लोगों ने वाटर लॉगिंग को लेकर शिकायत भी की और महाराष्ट्र सरकार से मांग भी की। उन्होंने क्या कहा, सुनिए। बरसात तो हर साल होती है, हमेशा ऐसी ही होती है, कभी ज्यादा कभी कम। लेकिन मुंबई की सड़कें है ना, ऐसी ही तरंगती रहती है, ऐसी ही बाढ़ आती रहती है। और क्या है मालूम है, जितना जो आम नागरिक है, जैसे आप है, मैं हूँ, तो वो ऐसे ही मतलब ये जो परेशानी उठाते रहते हैं बार बार। उनको जितना उनके घर का जितना हो सके ना, वो उतना कर सकते हैं। तो क्या है, ये तो बाढ़ तो उन लोग के लिए नॉर्मल है, लेकिन वो काम करते ही रहेंगे बेचारे। मुंबई जो है कभी रुकती नहीं, कभी नहीं। जहाँ पे जाए वहाँ पे जाते ही रहेंगे, कभी नहीं रुकेगी, कभी थकेगी भी नहीं, कोई भी आए। जो लोग घर पर है उनको क्या अपील करेंगे? मैं इतना ही अपील कर सकता हूँ कि जो अभी जो लॉन्ग डिस्टेंस में जो काम करते हैं, बड़े बड़े इसमें काम करते हैं, पनवेल जो जहाँ जाता है वो घर पे ही रुके, बस उतना ही बोलना, और अपनी सेहत ठीक रहे। बहुत परेशानी हो रही है। अभी यहाँ पे पानी भरा है, यशवी रोड पे पानी भरा हुआ है, अपना सबवे पे पानी भरा हुआ है। सुबह तो मिलन सबवे पे भी पानी हुआ था, अंधेरी ब्रिज के नीचे पानी लगा हुआ था, तो प्रॉब्लम तो होता ही है। नागरिकों से, सरकार से क्या अपील करना चाहेंगे? क्योंकि ये जो परिस्थितियां हैं उससे सरकार ने ऑलरेडी सरकार से एक ही है कि ये जो सबवे का है उसको थोड़ा बराबर कर दें। वेदर बहुत ही सुंदर है, पर ये वाटर लॉगिंग का इश्यू बहुत ही सिवियर है और मेरे हिसाब से ये साइक्लोन आज शाम तक खत्म हो जाना चाहिए। तो कल से आई थिंक मुंबई शुड बी नॉर्मल। मुंबई में एक चीज हमने और देखी है कि मुंबई जो है शहर कभी सोता नहीं है, कभी रुकता नहीं है। सही बात है। भारी बरसात के बाद भी लोग जो है वो काम पर जा रहे हैं। क्या कुछ जो लोग अभी घर पर है, जो लोग काम करने जाने वाले हैं, उनको क्या अपील करना चाहेंगे और सरकार से क्या अपील करना चाहेंगे? लोगों तो मुझे लगता है वर्क फ्रॉम होम आफ्टर कोविड वी ऑल आर ब्लेस्ड विद दैट, सो दैट इज नॉट एन इश्यू। वर्क शुड नॉट बी हैम्पर्ड बिकॉज ऑफ हैवी रेन्स। और सरकार को तो बस यही सेम चीज, वाटर लॉगिंग का इश्यू प्लीज जरा थोड़ा एड्रेस करने में आए तो ज्यादा अच्छा है। ये वाटर लॉगिंग तो ठीक है, पर पानी निकलने के बाद जो रोड्स की हालत होती है वो बहुत ही ज्यादा खराब होती है। दैट हैज टू बी एड्रेस्ड। लिंकिंग रोड पे पिछले 23 साल से हम लोग पास हो रहे, सेम टू सेम पैच। हर मानसून पे वाटर लॉगिंग होता है, हर मानसून के बाद पॉटहोल्स होता है, तो इसका क्या फायदा? ऐसा कोई सोल्यूशन होना चाहिए जिसके हिसाब से ये वाटर लॉगिंग ही ना हो, बस।